तो फ्रेंड्स ये देखिए ये पूरा हेड सेट हो गया। उसके बाद ये पाइप भी लगा दीजिए। उसके बाद ये एडजस्टर का ये भीतर का तो उसको भी टाइट कर दीजिए। उसके बाद देखिए अब हम क्लच कवर सेट करेंगे गियर का। ये देखिए ये प्राइमर गियर का अब ये लॉक लग रहा है जिसको हम चाबी बोलते हैं। उसके बाद प्राइमर गियर भी सेट करेंगे, वो भी देखते रहिए। ये देखिए अब ये प्राइमर गियर सेट हो रहा है। उसका खांच मिलाकर आप जाने दीजिए, बस हो गया। ये देखिए ये भी सेट हो गया। ये देखिए पहले इसमें वाशर लगाना पड़ता है, उसके बाद लॉक लगाइए और उसके बाद आप लगाइए इसमें प्राइमर गियर। ये वाशर भूल गए थे, उसको फिर दोबारा लगा रहे हैं। अब ये देखिए अब ये लॉक लग गया और उसके बाद हम प्राइमर गियर सेट कर देंगे और उसके बाद और देखते रहिए आप, ये वीडियो देखते रहिए। उसके बाद क्लच प्लेट, क्लच ऑफ सेंटर सब अब सेट करेंगे, वो भी देखते रहिए। ये देखिए ये हो गया आपका सेट प्राइमर गियर। ये देखिए इसमें भी एक लॉक लगता है, वो लॉक अब लगा रहे हैं, देख लीजिए। ये है वो लॉक, ये वाला है। ये देख लीजिए ये गियर डक का ऊपर का होता है चेंजर, वो भी देख लीजिए। इसमें लूपी टाइट होता है, गियर का लूपी। उसको भी देखकर आप उसको लॉक में फंसा कर उसके बाद उसको भी सेट कर दीजिए।